अस्सलाम वालेकुम। ये कैमरे आई है हमारे पास मिसिंग की वजह से। एक कोड आ रहा है इंजन मिसफायर का। इसका इंजेक्टर गंदा हो गया है। गाड़ी का आवाज़ आप देख सकते हो। ये किस तरह आवाज़ करता है, ये इस इंजेक्टर की वजह से करता है। इंजेक्टर खोलेगा, इंशाल्लाह इसको क्लीन करेगा, गाड़ी चलाए 2 लाख से ज़्यादा चलाए, और फ़िल्टर भी चेंज करेगा इंशाल्लाह। फिर ये ना आवाज़ करेगा, मिसिंग भी नहीं करेगा, चिकलाइट भी चला जाएगा। ये इंजेक्टर खोला, इससे इसकी सफाई करेंगे इंशाल्लाह। ये फिर सही होगा। खोलने से पहले इसमें हवा सही तरीके से मारना चाहिए। अगर इस मसपरे का बंजीम सिलेंडर में चला गया, तब जब स्टार्ट करेगा तभी उसी टाइम वो मसला करेगा, फिर आवाज़ करेगा। इसमें मट्टी आता है, रमल आता है, वो अंदर चला जाता है, फिर मुश्किल बना देता है सिलेंडर में। ये इंजेक्टर को क्लीन किया, अब इसको लगाएगा इंशाल्लाह, मुनज़्ज़म साफ़ करेगा, फिल्टर खोलेगा पेट्रोल का, उसको चेंज करेगा। ये इसका फिल्टर है पेट्रोल का। ये नया लेके आया है, लगाएगा और फिर चेक करेगा इंशाल्लाह। ये फ़िल्टर सब लगाया, एक और क्लियर करेंगे अब। अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ चला गया। इंजन से भी आवाज़ ख़त्म हो गई। बस कैमरे लेक्चर, उसमें तिजारी प्लग डालना नहीं चाहिए। तिजारी प्लग डालेगा तो 1 महीने से ज़्यादा नहीं चलेगा इसमें।